بسم الله الرحمن الرحيم وإن كان الفاعل مؤنثا حقيقيا وهو ما بإزائه ذكر من الحيوان أنث الفعل أبدا إن لم تفصل بين الفعل والفاعل نحن قامت هند وإن فصلت فلك الخيار في التذكير والتأنيث نحن ضرب اليوم هند وإن شئت قلت ضربت اليوم هند وكذلك في المؤنث غير الحقيقي نحن طلعت الشمس وإن شئت قلت طلع الشمس هذا إذا كان الفعل مسندا إلى المظهر وأما وإن كان مسندا إلى المضمر أنث أبدا نحو الشمس طلعت وجمع التكسير كالمؤنث الغير الحقيقي تقول قام الرجال وإن شئت قلت قامت الرجال والرجال قامت ويجوز فيه الرجال قاموا اس عبارت میں مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے فعل کے مذکر اور مؤنث لانے کے کچھ قاعدے ذکر فرمائے ہیں فاعل کے اعتبار سے فعل کو مذکر و مؤنث لانے کے اعتبار سے ضابطہ ذکر کیا مذکر و مؤنث لانے کے اعتبار سے ضابطہ ذکر کیا ہے اور مصنف نے اس عبارت میں فاعل کی تین قسمیں ذکر کی ہیں فاعل کی تین قسمیں ذکر کی ہیں نمبر ایک فاعل مؤنث حقیقی ہو فاعل مؤنث حقیقی ہو مؤنث حقیقی تم جانتے ہو ایسے مؤنث کو کہا جاتا ہے جس کے مقابلے میں کوئی جاندار مذکر موجود ہو جیسے امرأت کے مقابلے میں رجل ہے ناقت کے مقابلے میں جمل ہے تو یہ ہے مؤنث حقیقی ایک ہے مؤنث غیر حقیقی مؤنث غیر حقیقی وہ مؤنث کہلاتا ہے جس کے مقابلے میں کوئی جاندار مذکر موجود نہ ہو جیسے ظلمت تاریکی اس کے مقابلے میں کوئی جاندار مذکر موجود نہیں ہے تیسری جو قسم ذکر کی ہے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے فاعل کی وہ ہے جمع مقصر جمع مقصر جمع مقصر تم جانتے ہو جمع مقصر ایسی جمع کہلاتی ہے جس میں واحد کا وزن سلامت نہ رہے جس میں واحد کا وزن سلامت نہ ہو جیسے رجل کی جمع رجال جیسے رجل کی جمع رجال تو یہ تین جو ہے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے فاعل کی اقسام یہاں پر ذکر کی ہیں اور پھر مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے ان تین ہی قسموں پر ضابطے ذکر کیے ہیں فعل کو مذکر اور مؤنث لانے فعل کو مذکر اور مؤنث لانے کے دیکھو پہلے ضابطہ وَإِن كَانَ الْفَاعِلُ مُؤَنَّثًا حَقِيقِيًّا وَهُوَ مَا بِإِزَائِهِ ذَكَرُ مِنَ الْحَيْوَانِ أُنِّثَ الْفِعْلُ أَبَدًا پہلا ضابطہ اور اگر فاعل مؤنث حقیقی ہو اور اگر فاعل مؤنث حقیقی ہو درمیان میں مصنف نے یہ فاعل مؤنث حقیقی کی تعریف کر دی وَهُوَ مَا بِإِزَائِهِ ذَكَرُ مِنَ الْحَيْوَانِ کہ مؤنث حقیقی وہ ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر ہو پھر مصنف نے ضابطہ بیان کیا ہے أُنِّثَ الْفِعْلُ أَبَدًا أُنِّثَ الْفِعْلُ أَبَدًا وَإِن كَانَ الْفَاعِلُ مُؤَنَّثًا حَقِيقِيًّا اور اگر فاعل مؤنث حقیقی ہو أُنِّثَ الْفِعْلُ أَبَدًا تو فعل کو ہمیشہ مؤنث لایا جائے گا ایک شرط اس کی ذکر کی ہے اِن لَمْ تَفْصِلْ بَيْنَ الْفِعْلِ وَالْفَاعِلِ اگر آپ فصل نہ کرے فعل اور فاعل کے درمیان اگر آپ فصل نہ کرے فعل اور فاعل کے درمیان تو پہلا ضابطہ مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے یہ ذکر کیا کہ اگر فاعل مؤنث حقیقی ہو اگر فاعل مؤنث حقیقی ہو اور فعل اور فاعل کے درمیان کسی چیز کا فصل نہ ہو فعل اور فاعل کے درمیان کسی چیز کا فصل نہ ہو تو فعل کو ہمیشہ مؤنث لایا جائے گا تو فعل کو ہمیشہ مؤنث لایا جائے گا جیسے قامت ہندن جیسے قامت ہندن یہاں پر ہندن جو ہے مؤنث حقیقی ہے اور فعل اور فاعل کے درمیان میں کوئی فصل بھی نہیں ہے بیچ میں اس لیے فعل کو مؤنث ہی لانا واجب ہوگا فعل کو مؤنث لانا ہی واجب ہوگا تو یہ پہلا ضابطہ ہو گیا وَإِن كَانَ الْفَاعِلُ مُؤَنَّثًا حَقِيقِيًّا اور اگر فاعل مؤنث حقیقی ہو أُنِّثَ الْفِعْلُ أَبَدًا تو فعل کو ہمیشہ مؤنث لایا جائے گا اگر آپ فصل نہ کریں فعل اور فاعل کے درمیان وَهُوَ مَا بِإِزَائِهِ ذَكَرُ مِنَ الْحَيْوَانِ یہ درمیان میں یہ ضابطہ نہیں ہے بلکہ مؤنث حقیقی کی تعریف انہوں نے ذکر کی ہے اور مؤنث حقیقی وہ ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر ہو
तो पहला ज़ाब्ता समझ गए। दूसरा ज़ाब्ता सुनिए, वइन फ़सलता फ़लकल ख़ियारु फ़ि तज़्किरि वत्तानीस। फरमाते हैं कि अगर फ़ाइल मुअन्नसे हकीकी हो, अगर फ़ाइल मुअन्नसे हकीकी हो लेकिन फ़ेल और फ़ाइल के दरमियान किसी चीज़ का फ़सल आ जाए, फ़ेल और फ़ाइल के दरमियान किसी चीज़ का फ़सल आ जाए, तो फिर आपको फ़ेल के मुज़क्कर और मुअन्नस लाने में इख्तियार है। चाहे तो फ़ेल को मुज़क्कर लेकर के आ जाओ, चाहे फ़ेल को मुअन्नस लेकर के आ जाओ। जैसे ज़रबल यौमा हिंदुन, तो अब अगर आप चाहें तो ज़रबल यौमा हिंदुन कह दें या ज़रबतिल यौमा हिंदुन कह दें, दोनों सूरतें जायज हैं। इसलिए कि हिंदुन फ़ाइल मुअन्नस हकीकी है लेकिन ज़रबा और हिंदुन के दरमियान अलयौम का फ़स्ल आ रहा है, दरमियान में अलयौम आ रहा है, इसलिए फ़ेल को मुज़क्कर भी ला सकते हैं और फ़ेल को मुअन्नस भी ला सकते हैं। तो ये दो ज़ाबते तो हो गए फ़ाइल मुअन्नस हकीकी के, फ़ाइल मुअन्नस हकीकी के दो ज़ाबते हो गए कि फ़ाइल मुअन्नस हकीकी हो और फ़ेल और फ़ाइल के दरमियान में किसी चीज़ का फ़स्ल ना हो तो फ़ेल को मुअन्नस लाना वाजिब है, और अगर फ़ेल और फ़ाइल के दरमियान में किसी चीज़ का फ़स्ल हो तो फिर फ़ेल को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते, फ़ेल को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते हैं। व इन फसलता, और अगर आप फसल कर दें, फल अकल ख़ियार फ़ि तज़्किरि व तानीस, तो आपको इख्तियार होगा तज़्किर और तानीस में, जैसे ज़रबल यौम हिंदुन, और अगर आप चाहें तो कहें ज़रबतिल यौम हिंदुन। व कदा फ़िल मुअन्नसिल ग़ैरिल हक़ीक़ी, ऐसे ही ज़ाबता है मुअन्नस गैर हकीकी में, ऐसे ही ज़ाबता है मुअन्नस गैर हकीकी में। ये मुअन्नस गैर हकीकी के मुतालिक मुसन्निफ़ ने ज़ाबता ज़िक्र कर दिया कि अगर मुअन्नस गैर हकीकी हो, फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी हो, फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी हो, और तो फ़ेल को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते हैं, फ़ेल को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते हैं। लेकिन ये उस वक्त है जब फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़ाहिर हो, फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़ाहिर हो। अगर फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़मीर है, क्या है, इसमें ज़मीर है, तो मुअन्नस लाना वाजिब है, तो मुअन्नस लाना वाजिब होगा। इसमें ज़मीर का मतलब क्या है, यानी फ़ेल से पहले कोई मुअन्नस गैर हकीकी ज़िक्र कर दिया गया है और फिर फ़ेल के अंदर ज़मीर है जो लौट रही है उस इस्म की तरफ जो फ़ेल से पहले आ गया है। तो अब ये जो फ़ाइल होगा, ज़ाहिर है मुअन्नस गैर हकीकी फ़ाइल हुआ ही, तो अब इस फ़ेल को हमेशा मुअन्नस ही लाया जाए, इस फ़ेल को हमेशा मुअन्नस। तो ज़्यादा समझ में आ गया, अगर फ़ाइल मुअन्नस हकीकी इसमें ज़ाहिर हो, अगर फ़ाइल मुअन्नस हकीकी इसमें ज़ाहिर हो तो फ़ेल को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते हैं, फ़ेल को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते हैं, और अगर फ़ाइल इसमें ज़ाहिर, फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़मीर हो, मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़मीर हो, तो फ़ेल को हमेशा मुअन्नस लाया जाएगा, फ़ेल को हमेशा मुअन्नस लाया जाएगा। तो दो ज़ाबते मुअन्नस हकीकी के हो गए और दो ज़ाबते मुअन्नस गैर हकीकी के हो गए। वकदा फ़िल मुअन्नस ग़ैरिल हकीकी, और ऐसे ही मुअन्नस गैर हकीकी में, जैसे तलाअत शम्सु, और अगर आप चाहें तो कहें तलाअत शम्सु, तो ऐसे ही का क्या मतलब है, यानी जैसे मुअन्नस हकीकी में फ़ेल और फ़ाइल के दरमियान में फ़स्ल आने की सूरत में मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते हैं फ़ेल को, ऐसे ही मुअन्नस गैर हकीकी में फ़ेल को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते हैं। हाजा ये, यानी फ़ेल को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों तरह लाना उस वक्त है जबकि फ़ेल की इसनाद की गई हो इसमें ज़ाहिर की तरफ, फ़ेल की इसनाद की गई हो इसमें ज़ाहिर की तरफ, यानी फ़ाइल जो है मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़ाहिर हो, फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़ाहिर हो। व इन काना मुसनदन इलल मुज़मरी, और अगर इसनाद की गई हो ज़मीर की तरफ, उन्निसा अबदन, तो हमेशा मुअन्नस लाया जाएगा, यानी फ़ाइल अगर मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़मीर हो तो फ़ेल को हमेशा मुअन्नस लाया जाएगा। जैसे अश्शम्सु तलअत, जैसे अश्शम्सु तलअत, चूँकि तलअत में जो ज़मीर है वो लौट रही है अश्शम्स की तरफ, किसकी तरफ, अश्शम्स की तरफ, तो इसलिए अब तलअत को मुअन्नस ही लाना वाजिब होगा, मुज़क्कर नहीं ला सकते, मुज़क्कर नहीं ला सकते। वजमउ तकसीरि कल मुअन्नसिल ग़ैरिल हक़ीक़ी, और जमा तकसीर, और जमा तकसीर मुअन्नस गैर हकीकी की तरह है, जमा तकसीर मुअन्नस गैर हकीकी की तरह है।
अब मुअन्नसे गैर हकीकी की तरह का क्या मतलब है? इसके भी दो मतलब हो जाएंगे। जमा मुकस्सर इसमें जाहिर हो, जमा मुकस्सर इसमें जाहिर हो, तो उस वक्त मुअन्नसे गैर हकीकी का जो ज़ाब्ता था क्या था? मुअन्नसे गैर हकीकी का जो ज़ाब्ता था वो क्या था? अगर मुअन्नसे गैर हकीकी इसमें जाहिर हो तो फेल के मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के लाने में इख्तियार। तो ऐसे ही जमा मुकस्सर, ऐसे ही जमा मुकस्सर इसके भी मुजक्कर और मुअन्नस लाने में इख्तियार। अगर जमा मुकस्सर इसमें जाहिर है, अगर जमा मुकस्सर इसमें जाहिर है फाइल, तो फेल को वाहिद मुजक्कर भी ला सकते हैं और मुअन्नस भी ला सकते हैं। जैसे कामर रिजालू भी कह सकते हैं और कामतिर रिजालू भी कह सकते हैं। एक ज़ाबता। दूसरा ज़ाबता मुअन्नसे गैर हकीकी का क्या जिक्र किया था कि अगर मुअन्नसे गैर हकीकी इसमें ज़मीर हो तो फेल को हमेशा मुअन्नस लाया जाएगा। तो ऐसे ही यहाँ पर, ऐसे ही यहाँ पर इन्होंने जिक्र कर दिया। देखो वजम तकसीरी कल मुअन्नसिल गैर हकीकी, और जमा तकसीर मुअन्नसे गैर हकीकी की तरह है। आप कहेंगे कामर रिजालू, क्या कहेंगे? कामर रिजालू। और अगर आप चाहें तो कहें कामतिर रिजालू, क्या कहें? कामतिर रिजालू। ये मिसाल हो गई मुअन्नस जमा मुकस्सर इसमें जाहिर है, जमा मुकस्सर इसमें जाहिर है। और जमा मुकस्सर अगर इसमें ज़मीर हो, अगर जमा मुकस्सर इसमें ज़मीर हो, तो फिर जो ऊपर ज़ाब्ता इन्होंने जिक्र किया है जमा मुकस्सर, ये जब मुअन्नसे गैर हकीकी वाला, एक ज़ाब्ता वही है, एक ज़ाब्ता वही है, एक ज़ाब्ता इसके अंदर और बढ़ जाएगा। वहाँ पर क्या जिक्र किया कि फेल को हमेशा मुअन्नस लाया जाएगा। यहाँ पर यह है कि आप मुअन्नस भी ला सकते हैं और अगर चाहें तो जमा मुकस्सर चूँकि जमा है इसलिए फेल को जमा मुजक्कर भी ला सकते हैं, फेल को जमा मुकस्सर मुजक्कर भी आप ला सकते हैं। व इन शीता कुलता कामर रिजालू, व रिजालू कामत, और अरिजालू कामत भी कह सकते हैं। व यजूज़ फीही अरिजालू कामू, और जायज़ है उसके अंदर अरिजालू कामू भी कहना। ये कब है? जबकि जमा मुकस्सर मुजक्कर ज़वील उकूल में से, जमा मुकस्सर मुजक्कर ज़वील उकूल में से अगर जमा है तब ये जमा का सीगा ला सकते हैं, तब ये जमा का सीगा ला सकते हैं। आगे बात समझ में? बहरहाल ये कुछ ज़ाबते हैं, ये याद करो थोड़े से। तो ठीक है, तो जमा तकसीर के गोया के तीन सूरतें हो गई जमा मुकस्सर की। जमा मुकस्सर अगर इसमें जाहिर है तो फेल को मुजक्कर और मुअन्नस दोनों ला सकते हैं, जैसे कामर रिजालू और कामत रिजालू। और अगर जमा मुकस्सर इसमें ज़मीर है, जमा मुकस्सर इसमें ज़मीर है, तो एक ज़ाबता मुअन्नस गैर हकीकी वाला है कि फेल को हमेशा, फेल को मुअन्नस लेकर क्या है, फेल को मुअन्नस लेकर क्या जाए, ये भी जायज़ है, जैसे अरिजालू कामत में, अरिजालू कामत में। और दूसरा ज़ाबता ये है कि अगर मुअन्नस जमा मुकस्सर जो है, जमा मुकस्सर मुजक्कर ज़वील उकूल में से, मुजक्कर ज़वील उकूल में से, तो जमा के सीगे के साथ फेल को ला सकते हैं, जैसे अरिजालू कामू, अरिजालू कामू। और अगर जमा मुकस्सर, जमा मुकस्सर मुजक्कर ज़वील उकूल में से ना, मुजक्कर ज़वील उकूल में से, बल्कि गैर ज़वील उकूल में से, बल्कि गैर ज़वील उकूल में से, गैर ज़वील उकूल में से, तो इस सूरत में चाहे तो आप फेल को मुअन्नस वाहिद लेकर के आए, फेल को मुअन्नस वाहिद लेकर के आ जाए, और अगर चाहे तो फेल को मुअन्नस जमा लेकर, फेल को मुअन्नस जमा, दोनों सूरतें फिर जाएगी। जैसे अल अय्याम मज़त, दिन गुजर गए, दिन गुजर गए। और अगर चाहे तो अल अय्याम मज़ीना, अल अय्याम मज़ीना, दिन गुजर गए, दोनों कह सकते हैं। मज़ीना जमा मुज़क्कर, जमा मुअन्नस का सीगा, तो वाहिद मुअन्नस भी ला सकते हैं फेल को और जमा मुअन्नस भी फेल को ला सकते हैं। अगर जमा मुकस्सर गैर ज़वील उकूल, जमा मुज़क्कर, जमा मुकस्सर गैर ज़वील उकूल में से, और अगर ज़वील उकूल मुज़क्कर ज़वील उकूल में से, मुज़क्कर ज़वील उकूल में से, तो इस सूरत में जमा मुज़क्कर का सीगा ला सकते हैं, जमा मुज़क्कर का सीगा, जमा मुज़क्कर ही ला सकते हैं, वाहिद मुज़क्कर नहीं लाएंगे, वाहिद मुज़क्कर।